क्या आपने कभी ऐसी जगह नाश्ता किया है जहां आबशार का ठंडा पानी बहता हो और आप गर्मा गर्म चाय में पराठा डिबो के खाते हो, जहां सारी फिक्रों से दूर हर चेहरा मुस्कुराता हो। ये है नारायण कागान की खूबसूरत वादियों से 2 घंटे पहले केवाई, जहां बहती आबशार में आप अंडा, पराठा, चने और चाय मुनासिब पैसों पे एहसानिया होटल पे एंजॉय कर सकते हैं। नॉर्दर्न एरिया जा रहे हो तो इस वीडियो को सेव कर लो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।